बाइक आए आज। ये बाइक का साउंड सुनाता हूँ मैं आपको, रेव करना। जय श्री राम गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो कैसे आप सब लोग। चलो आज संडे, अभी हम जा रहे राइड पे। मैंने स्टोरी डाल दी थी इंस्टाग्राम पर, जो बाइकर्स लोगों जिनको भी आना था तो वो आ चुके होंगे वहाँ पे। फिर मेरे फ्रेंड में आ रहा है मुस्तफ़ा। पहले मैं जाता हूँ पेट्रोल पंप पे, पेट्रोल डाल लेता हूँ। कुछ भी पेट्रोल नहीं बाइक में अपने। बाइक की लुक देखो गाइस। सुपर बाइक आने वाली, सब सुपर बाइक। इसमें अपने R1 भी आने वाली है, R1M। अपने R15 को बना था अपने R1M। चलो गाइस चलते फिर। पैसे नाही ना मला, मग आता काढून घेतो। आता मला फुकट ते असं वाटले ना मला कामावर जायचं, उद्या घेऊन टाका काका। उद्या कधी राहिले आता किती राहिले त्यांच्याकडे 100 घेऊन टाकतो। 74 रुपये रेग्युलर आहे ना मुंबईला बद। तो गाइस अपने सब दोस्त लोग आ चुके हैं, राइडर्स लोग वगैरह पूरे, और बाकी है सब पेट्रोल फिलअप कर रहे हैं अभी। और बाकी के फ्रेंड्स अभी बाकी अभी आएंगे यहाँ से। वो वाले पेट्रोल पंप से हम ये वाले पेट्रोल पंप पे आ गए, बिकॉज ना आधे राइडर्स यहाँ पे आ चुके थे और आधे राइडर्स वहाँ पे चले गए थे। फिर बाकी सब इधर ही आ गए। फिर मैंने बोला कि चलो यहाँ पे जाते हैं। फिर अभी सब राइडर्स को मिले। अभी भी यार अभी 7 बज गए, सुबह 6 बजे बोला था। अभी भी थोड़े लोग अभी बाकी है, वो आ रहे, उनका वेट कर रहे हो।
तो गाइस सब राइडर्स लोग तैयार हो चुके हैं, अभी निकल रहे हैं। इतने बाइक आए हैं आज। ये बाइक का साउंड सुनाता हूँ मैं आपको, रेव करना। चलो अभी चलते हैं। राइडर्स रुके थे मेरे लिए।
4-5 लोग हैं अभी मेरे साथ में, अभी उनको लेके मैं चला जाऊँगा घर। ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। बाय, टेक केयर, जय श्री राम।